एक शांत रात में रसोई में एक चालाक बिल्ली पहरा दे रही थी। उसकी तेज नजरें हर कोने को देख रही थीं। तभी दीवार के छोटे से छेद से एक नटखट चूहा धीरे से बाहर झांका। उसने सोचा, आज तो कुछ मजेदार होगा। जैसे ही चूहा आगे बढ़ा, बिल्ली बिजली की तरह उस पर झपटी। रसोई में जोरदार दौड़ शुरू हो गई, लेकिन छोटा चूहा भी कम चालाक नहीं था। वह फट से अलमारी के नीचे की पतली जगह में घुस गया, जहां बिल्ली का पंजा भी नहीं पहुंच सका। बेचारी बिल्ली बस हैरान होकर इधर उधर देखने लगी, और उधर नटखट चूहा आराम से अपनी जीत का मजा लेने लगा।